हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे टेक्निकल मास्टर चैनल में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और ये वीडियो पर लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करते हैं। साउंड इफेक्ट तो हेलो दोस्तों, मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ आप साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें अपने वीडियो में लगाने खातिर। तो सबसे पहले हम जाएंगे प्ले स्टोर पे। साउंड इफेक्ट लगाने के एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा, जिस एप्लीकेशन का नाम है NIGERIA निजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। आप इसे टाइप करके सर्च कर लीजिएगा और फिर यहाँ से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने डाउनलोड करके रखा है। तो फिर इसे ओपन अप करके आप यहाँ से इसको ओपन कर सकते हैं और यहाँ से इसको प्ले कर सकते हैं।